बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना तेबे बंगोपसागर हलचल पुणी माड़ी आसुची आउ एक भयंकर बात्या बंगोपसागर सृष्टि है बात्या सेन्नार पर एवं प्रलय रचना माड़ी आसुची बात्या डिटुआ तेबे यही सब जिले में पड़पे प्रभाव जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केबी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज बंगोपसागर सृष्टि है बात्या डिटुआ दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती श्रीलंका उपकूल में सृष्टि है भयंकर बात्या उत्तर पश्चिम दिग को गति कर तांडव रचिव बात्या डिटुआ एवं 30 बेल को उत्तर तमिलनाडु पुंडुचेरी दक्षिण आंध्र को मुहांब बोली सूचना देछि भारतीय पाणीपाग विभाग बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप पर अवपात गभीर अवपात पर एवं बात्यार परिणत होइछि तेज बात्यार संभाव्य गतिपथ जारी करिछि भारतीय पाणीपाग विभाग बाएमडी एवं बंगोपसागर केवल बात्या सृष्टि होइछि परवर्ती समय यह केते विपद एवं केउं केउं जिले में लैंडफॉल करिवो से नहीं मध्य स्पष्ट सूचना जଣାपड़िबो बोली कहा जायछि पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार बंगोपसागर सृष्ट बात्या भारत मुहां हेउछि किंतु प्रभाव हुए तो कम रही पारे बोली जଣାपड़िछि एवं बात्या सृष्टि होइछि एवं किछि घंटा परे यह केउं आड़कु मुहांबो से नहीं अपडेट मध्य सामनाक आसीजिवो बर्तमान दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती दक्षिण पूर्व श्रीलंका पार्श्ववर्ती विषुवरेखा निकटस्थ भारत महासागर अंचल में केन्द्रीभूत रही बात्या तेज बात्यार प्रभाव केउं आड़कु रहिबो से नहीं कौनसी अपडेट देना आईएमडी तेज बंगोपसागर सृष्टि होइछि भयंकर बात्या डिटुआ तेज केउंठी हेबो माड़ शेष में जहाँ आशंका करा सत होइछि बंगोपसागर सृष्टि होइछि बात्या एने पाणीपाग विभाग तरफ सूचना दि जाइछि सेही अनुसार बंगोपसागर दक्षिण पश्चिम अंचल श्रीलंका उपकूल में यह बात्या सृष्टि होइतिबा जानिबाकु मिलिछि एहार नामकरण करा जाइछि डिटुआ यह उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर उत्तर तमिलनाडु पुंडुचेरी एवं दक्षिण आंध्र प्रदेश मुहांबार संभावना रही पाणीपाग विभाग तरफ कहुଯାଇଛି तेज बात्यार प्रभाव ओडिशा पर पड़ो ना बोली अनुमान कर तमिलनाडु आंध्र प्रदेश और पुंडुचेरी में यार प्रभाव पड़ो तेज आसंता 30 तारिख डिसेम्बर 2 तारिख मध्य ओडिशार केतेक स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा हो पारे बोली अनुमान कर सेपटे सारा राज्य में शीतर लहरी जारी रही सर्वनिम्न तापमात्रा दारिंगबाड़ी में 10 डिग्री रही बेले राउरकेला में 10.1 झारसुगुड़ा में 10.4 भुवनेश्वर में 16 कटक में 14.6 अनुगुल में 13.8 बारिपदा में 13.6 केन्दुझर में 12.5 सुंदरगढ़ में 12.6 भवानीपाटना में 13.8 कोरापुट में 13.2 और फुलबाणी में 12 डिग्री पारद रही भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 2 दिन मध्य राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत कमिबा संभावना रही परवर्ती 5 दिन में पारद 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत बढ़िबो पुणी शीत कमिबो और राज्यर हेबो प्रबल वर्षा बोली कहा जायछि।